कलर्स टीवी पर आने वाले मोस्ट पॉपुलर शो बैरिस्टर बाबू में इन दिनों आप सभी को इस शो में बटुक का किरदार देखने को मिल रहा होगा, जो कि अनिरुद्ध का छोटा भाई है। तो वहीं आपको बता दें कि इस शो में बटुक की एंट्री तो हुई है, लेकिन यहाँ पर बटुक लेना चाहता है बौंदता से अपना बदला। वाला आपको बता दें कि इस शो के आने वाले ट्रैक और आने वाले एपिसोड में आप सभी को देखने को मिलेगा कि अब बटुक की सारी सच्चाई त्रिलोचन काका के सामने आ जाती है। त्रिलोचन को पता चल जाता है कि आखिरकार बटुक क्यों इतना ज्यादा नाराज और खफा है बौंदता से, क्यों बटुक ने बौंदता को अपना दुश्मन समझ रखा है। इन सभी बातों का सारा सच अब आ जाएगा त्रिलोचन के सामने, जहां पर त्रिलोचन को पता चलने वाला है कि बटुक बौंदता को मानता है एक बच्चे का कातिल, जिस वजह से बटुक बौंदता से उसका बच्चा भी छीनना चाहता था। तो वहीं त्रिलोचन को इस बात की भी खबर लग जाएगी कि आखिरकार अब तक बटुक ने क्या क्या खेल खेले हैं बौंदता की जिंदगी में। अब यहाँ पर ये देखना बेहद दिलचस्प होने वाला है कि आखिरकार जब बटुक की सच्चाई त्रिलोचन को पता चलेगी तो त्रिलोचन क्या फैसला और क्या कदम उठाने वाले हैं अनिरुद्ध बौंदता की जिंदगी को बचाने के लिए बटुक के इरादों से।